हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय टेक्निकल स्टार खलंदर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ये है दोस्तों स्टैंड फैन बोलते हैं, हाइट फैन बोलते हैं। ये है इनकी प्रॉब्लम आया दोस्तों। ये एक नंबर में रखे तो फैन है इनकी साउंड आता है गड़ा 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 बोले तो। 2 में नंबर में कम से आता, 3 में नंबर में हाई स्पीड में इनकी साउंड नहीं आएगा दोस्तों। इसमें क्या कंप्लेंट है बोल के मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने का दिखाने का कोशिश करता हूं दोस्तों। ये वीडियो आप लास्ट एंड तक ज़रूर देखिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पे कोई नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बाजू में से बेल आइकन को प्रेस करें। तमाम आने वाले न्यू वीडियोस आपको नोटिफिकेशन जरिए से आपको मिलती रहती है दोस्तों। ऐसा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के वीडियोस भी मैं आपके पास लेके आता रहता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वैसा ही मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम का लिंक दिया हूँ, जाके उधर मुझे फॉलो होकर सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों। ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस मैं आपके पास उधर भी मैं अपलोड करता रहता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको सिंपल से ही बोलना है, तो ये स्क्रू दिया था, स्क्रू खोले तो ये जालरी ओपन हो जाएगा। उसके बाद है कि हमें टेस्ट करते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, ओपन कर लेते हैं हम। देखिए दोस्तों, टेस्टर से हुआ, स्कूटर से हुआ, इसमें हमें इनके ये ओपन कर लेना है दोस्तों। लूज होने के बाद जाल इस तरह सिंपल से ओपन कर खुल जाता है दोस्तों। ये फ़ैन में सब कुछ ठीक है, लेकिन इनके सामान इसमें सॉफ्ट बुश वगैरह, लेकिन ये साउंड आता है। सो कारण हमें इनकी पहचानने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ये पहले इनकी नट खोल लेना है, सामने घुमाए तो ओपन हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये फ़ैन का कंप्लेंट ये है दोस्तों, सिंपल से ये है ना, ये कटिंग है ना दोस्तों, ये कटिंग थोड़ा ज़्यादा है, चौड़ापन ज़्यादा होगा, इतना बारीक से रहता दोस्तों उसका कटिंग का। जस्ट एक छोटा एक तान जैसा वो है कि घूमते घूमते स्पीड से बटन ऑफ ऑन करते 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 ये चौड़ा हो जाने से ये 1 में नंबर में ये इस तरह इंटू मार्क में रख के वो हल्का उठाते उठाते साउंड गड़ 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 के आवाज़ आता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, हमें आपको नया दिखाते, नया ब्लेड हमें मार्केट से लेके आए हैं। देखिए दोस्तों, मार्केट से नया लेके आए हैं। इसका कटिंग देखिए दोस्तों, बहुत छोटा है। देखिए दोस्तों, गाड़ी करने का बहुत छोटा है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ज़्यादा है। इसका कारण वजह से ये आपका 1 में नंबर में साउंड गड़ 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 आता, 2 में नंबर में नॉर्मल है, 3 में नंबर हाई स्पीड में ये साउंड नहीं आता दोस्तों। अब हम टेस्ट करते दोस्तों, हम इसमें फिट करके लगा के आपको दिखाते दोस्तों, साउंड चेक करके प्रॉपर से। दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक करना मत भूले दोस्तों, ताकि हर आने वाला नया वीडियो आप तक पहुँच सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं नया ब्लेड मैंने फिट कर चुका हूँ। ये नट को हमें इस तरह रिवर्स टाइट करने से ये टाइट हो जाता है दोस्तों। फाइनल टाइट कर लेते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम इनके पंखे को ऑन कर लेते हैं। इसमें सेम प्रॉब्लम आता है, नया दोस्तों कंडीशन से काम करता है। अब मैंने टेस्ट करके दिखा देता हूँ दोस्तों। ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करना मत भूलिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, मैं ये अब ऑन करके चेक करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, साउंड के कुछ भी नहीं आता है, स्मूथ से घूमता है। 2 में नंबर में ऑन कर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, 2 में नंबर में ऑन है, 3 में नंबर में घुमा दूँ। देखिए दोस्तों, स्मूथ से काम चलता है एकदम, साउंड में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए दोस्तों, 1 में बटन में रखे हम, साउंड में कुछ भी नहीं है। इसी तरह से कंप्लेंट्स को आप पहचान सकते हैं दोस्तों। आप ये वीडियो से बहुत फ़ायदा है दोस्तों। दूसरे के इलेक्ट्रिशियन के पास, किसके मैकेनिक पास जाने से पंखे में सॉफ्ट बुश गया है, मोटर प्रॉब्लम है बोल के पैसे खींचते हैं दोस्तों। फ़ैन सर्विस चार्ज ब्लेड का सब मिलाकर 500-700 रुपये पूछते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिशियन मैकेनिक को, लेकिन बाहर इनकी 80 रुपये में मिल जाता है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बाजू में से बेल आइकन को प्रेस करिए, तमाम आने वाले यूज़फुल वीडियोस अब तक पहुंच सके दोस्तों। मैंने फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम का लिंक दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके उधर फॉलो होकर सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों। ऐसे ही लेटेस्ट फ़ोटोस वीडियोस मैंने अपलोड करता रहता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, साउंड कुछ भी नहीं है दोस्तों, स्मूथ से चल रहा है।
इसका ब्लेड का वजह से ये प्रॉब्लम आता है दोस्तों। लास्ट फाइनल टेस्ट। देखिए दोस्तों, साउंड कुछ भी नहीं है ये किसमें।